वाह, कितने अच्छे अच्छे खिलौने हैं। जीआई जेसीबी, है मोटरसाइकिल, और भी अच्छी अच्छी कारें हैं, मोटरसाइकिल। ओहो, ये कौन कौन सी गाड़ी है? नो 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 नो। और देखते हैं आगे, ये बहुत से गोटी लगी हुई है। अरे, हवाई जहाज का बच्चा यहाँ बैठा है छुपा हुआ। नहीं नहीं नहीं। और देखते हैं आगे अभी और क्या आता है। और अरे, इसका भी आगे एक बच्चा बैठा है। और देखो आगे, अरे वेरी नाइस। ये कौन सी कार है? अरे टाइकून कार। और ये दूसरी, इसकी बहन टाइकून कार। अरे ये सबकी बॉस। अरे इतने बड़े बड़े हेलीकॉप्टर से इतना छोटा बच्चा बात कर रहा है। नो नो नो, यही लग्जरी कार। अभी और देखते हैं। अरे लग्जरी बस, बहुत ढेर सी बसें हैं। लगता है बसों की बारात जा रही है। नो नो नो, अभी और देखते हैं आगे। और क्या आता है, क्या आता है, क्या है, क्या है? अभी तो नहीं है। वाह, बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं। चूहा बैठा है। और देखते हैं आगे, डमरू बाज बंटी ढोलक बुला रहा है। अच्छा, गाने की बारात जा रही है। और देखो, ये भी यहाँ पे इतना छोटा बच्चा हवाई जहाज की बातें कर रहा है बड़े बड़ों से। नो। और देखते हैं आगे और क्या आता है, क्या आता है। यहाँ देखो, ये कैसा ढेर लगा हुआ है। ये क्या है? ओहो, नाइस, रानी की गुड़िया निकली है। वाव वाव। और देखते हैं आगे, ओहो, कीलू पहलवान, ये भी मिट्टी में दबा है। और देखो आगे को, आगे को। अच्छा, लल्लू निकला है। और देखते हैं क्या है, क्या है। और देखो, अभी पता चल ही जाएगा, ज्यादा टाइम नहीं लगे। ओफो, आइसक्रीम, नशे की आइसक्रीम थी। और देखो आगे और क्या आता है। अभी तो ओफो, पंखा निकला है, कितना खूबसूरत पंखा। और देखें आगे को और क्या आता है, क्या आता है। ये दूसरी भी आइसक्रीम निकली है। कितनी अच्छी अच्छी चीजें हैं, एकदम वंडरफुल, ब्यूटीफुल, सो नाइस। क्या बात है। और देखो आगे को और क्या क्या चीजें हैं। रानी का घोड़ा बहुत जंपे खा रहा है। अच्छा, इसके पैर गड़ जा रहे हैं इसमें, इसलिए चल रहा है ऐसे उठक उठक से। अरे चढ़ गया, कार पे चढ़ गया।